করোনা কব টিএমসি করোনা ভ্যাকসিন কবে আসবে জানা নেই তবে টিএমসি কবে বিদায় নেবে তা জানেন তিনি শুক্রবার বড়দিনে এভাবেই তৃণমূলকে কটাক্ষ করলেন বিজেপির রাজ্য সভাপতি দিলীপ ঘোষ তিনি আরও বলেন করোনা আবহে বাইরে বেরিয়ে লড়াই করতে হচ্ছে বাধ্য হয়ে লড়াই টিএমসি ভাইরাসের সঙ্গে যেখানে করোনা কিছুই নয় টিএমসি এখন ভেন্টিলেশনে চলে গেছে ডেথ সার্টিফিকেট শুধু সময়ের অপেক্ষা রাজ্য সরকারের দুয়ারে সরকার কর্মসূচিকে করতেও ছাড়লেন না দিলীপ ঘোষ তিনি বললেন বাংলার উন্নয়ন হয়নি পাচ্ছে না মানুষ তাই পরিবর্তন চাইছে শুক্রবার বিজেপির উদ্যোগে আয়োজন করা একটি স্বাস্থ্য পরীক্ষা ক্যাম্পে গিয়ে এভাবেই শাসক দলকে এক হাত নিলেন বিজেপির রাজ্য সভাপতি कोरोना का वैक्सीन कब आएगा कैसा आएगा डॉक्टर साहब जानते हैं वो बताएंगे लेकिन मैं जिसका डॉक्टर हूं मैं बता देता हूं कोरोना कब जाएगा किसी को मालूम नहीं है लेकिन टीएमसी कब जाएगा मुझे मालूम है अगले मई तक टीएमसी चला जाएगा निश्चिंत रही है इसीलिए सब कुछ तब होगा जब इसको विदाई होगी अगले मई तक इसकी पूरी हो जानी चाहिए प्रैक्टिकली पूरा होगी आए सरकार जीवित नहीं है डेथ सर्टिफिकेट लिख गया है वेंटिलेशन में रखा हुआ है आजकल आप देखिए किसी का दुर्भाग्य ना हो आप बड़ी बड़ी नर्सिंग होम है यहां अब जाते हैं ना क्या मैडर से आप नहीं चल रहा इलाज चल रहा है चार दिन तक खबरें नहीं है आप पचास पचास हजार हाँ बिल रही भरते जाइए मरा हुआ है लेकिन सर्टिफिकेट डेथ का नहीं देंगे क्यों ये सरकार भी ऐसी है में लिखा हुआ है लेकिन वेंटिलेशन में है जान नहीं है इसमें बॉडी है हावड़ा थे विश्वजीत राय रिपोर्ट टाइम्स बांग्ला